सारे कमेंट है, तो उसी पे मतलब मैं वीडियो बनाऊँ। ये वीडियो जो है ये वाली चल रही, ये वीडियो मतलब बहुत ज़्यादा सस्पेंस है, इसमें भरमार कमेंट की लगे। उस पर व्यूज़ की बात की जाए, व्यूज़ पे बहुत मतलब अच्छे, अभी तक मेरी इंस्टाग्राम पे सबसे ट्रेंडिंग वाली ये वीडियो है दोस्त। तो इस पर काफ़ी सारे कमेंट इस बेसिस पे हैं कि मतलब जो कि ये साउंड है वो एक्चुअली साउंड है किस चीज़ का। मतलब काफ़ी सारे मैकेनिक भाइयों ने कमेंट किए, मतलब 30,000 लोगों से ज़्यादा मतलब इंगेज मतलब देखा है, व्यूज़ जो है 30,000 क्रॉस हैं। और इम्प्रेशन की बात की जाए, इस वीडियो पे इम्प्रेशन समथिंग 2.5 लाख प्लस है, मतलब 2.5 लाख लोगों ने ये वीडियो देखी है। तो दोस्त अब 2.5 लाख लोगों ने देखी, सस्पेंस तो वीडियो है ही है। तो मतलब इस वीडियो में ऐसा क्या है जिससे कि इतना व्यूज गया और मतलब इतने सारे कमेंट आए, और काफ़ी सारे भाइयों ने पूछा कि ये एक्चुअली आवाज़ है किस चीज़ की। तो वही मैं आपको बताऊंगा कि इस वीडियो में आवाज़ है किसकी। और सबसे पहले बता दो, अगर इंस्टा पे आपने मुझे फॉलो नहीं किया, कि नीचे मेरा इंस्टाग्राम दिख रहा है, यहाँ जाके फॉलो करें। आप ये वीडियो एक बार चेक करें और रियल में देखें कि इस पर कमेंट हैं, मतलब किस बेसिस पे ये वीडियो बनी हुई है। तो मैं ज़्यादा आपका टाइम नहीं लूँगा, मैं आपको बताता हूँ कि आवाज़ है किस चीज़ की। तो काफ़ी सारे भाई बोल रहे थे कि क्रैंक आवाज़ कर रही, पिस्टन आवाज़ कर रही, बाल आवाज़ कर रही, कनेक्टर रॉड पुश बैरिंग, मतलब ना जाने क्या क्या कमेंट किए। ये कमेंट मैं आपको वीडियो बना के दिखा दे रहा हूँ, इस तरीके की कमेंट है। बट ऐसा कुछ भी नहीं है जो आवाज़ कर रहा था। एक्चुअली इसमें साउंड जो है वो जो हमारी हॉजिंग होती है, हॉजिंग के पीछे जो बुश डला होता है, अगर आप मैकेनिक है तो आप समझ लो मैं किस बुश की बात कर रहा हूँ। यहाँ पे हॉजिंग दिख रही है, हॉजिंग के जस्ट पीछे ये बुश लगा होता है जो ये आवाज़ कर रहा है इसका। तो ये बुश फटा हुआ था, तो एक्चुअली किसी मैकेनिक ने क्लच बांधा होगा, जो हॉजिंग के जस्ट ऊपर खांचे वाला जो बोल्ट था वो उसने ज़्यादा टाइट कर दिया, पेल गई, तो जो बुश होता है वो समेट गया हमारे, समटा बुश, तो बैरिंग इसकी डैमेज हो गई। वही बैरिंग का ये एक्चुअली साउंड था, और वैसा कोई इसमें साउंड नहीं। काफ़ी मैकेनिक भाई बोले कि इसका इंजन खोलना पड़ेगा, इंजन खोलना पड़ेगा, वो चीज़ मैं मानता हूँ, बट जो इंजन का काम करना पड़ता वो इसमें काम नहीं करना पड़ेगा। और सबसे बड़ी बात, आप लोगों ने इतना प्यार दिया इस वीडियो को, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अभी तक इंस्टा पे मेरे इतने व्यूज किसी भी वीडियो पे नहीं आए थे, और जैसा प्यार आप लोगों ने मुझे इंस्टा पे दिया, प्लीज़ ऐसा ही प्यार आप मुझे यूट्यूब पे भी दें, जिससे कि जल्दी ही मेरा यूट्यूब चैनल इंक्रीज हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बाइक से रिलेटेड A to Z टॉपिक पे वीडियो अब आपको रेगुलर मिलेंगी। मिलते हैं।